फुल मजे लो 125 मोटर क्रॉस का। एंड इसका वेट भी कम है, आप आराम से स्टंट भी कर सकते हो। इस बाइक में 125 सीसी का पेट्रोल इंजन जो देता है आपको 35 किलोमीटर पर लीटर माइलेज, साथ ही देती है फुल डिस्क ब्रेक जो आपको देता है पूरा कंट्रोल। एंड इसके टायर देखो कितने खतरनाक है, जो आपको ऑफ रोड में चलाने में हेल्प करेंगे। ओनली फॉर एडल्ट्स। आपको भी अगर परचेस करना है तो कमेंट में लिखिए 125।